देखता है क्या सलशा आ गया। ये मेरी स्पेशल रोटी है, रोटी ये मैंने बनाई है अपने इन्हीं हाथों से और बड़े मज़े की रोटी है। मेरा रंग काला हो गया कुएं के आगे मेहनत कर करके काम करके रोटी पका के। रोटी तो चेक करो गरीब की, स्पेशल अंडा है ऑमलेट, बहुत मज़े का है और मैं सीरियस कहूँगा मैं किसी को नहीं दूंगा। अभी मैं खाने वाला हूँ, इतना मज़े का ये मैं कहता हूँ ओए होए होए, अगर आपकी ज़ुबान ना चली ना देख के ओए होए, दिल भी चलेगा सब चलेगा। ये मैंने खाया ये भरन वाला, ओए होए होए देखे ज़रा, हाय हाय हाय। वाह, मिलता हूँ बाद में आधे पौने घंटे ब्रेक के बाद।